जम्मू कश्मीर में डोडा में आतंकवादियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ हुई। इस दौरान 5 जवान शहीद हुए। जम्मू कश्मीर में पिछले 1 महीने में 7 बड़े हमले हुए, जिसमें करीब 12 जवान शहीद हुए हैं। पूरा देश चाहता है कि आतंकवाद के खिलाफ अब सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। डोडा में एनकाउंटर, 5 जवान शहीद। आतंकियों का होगा हिसाब, मिलेगा करारा जवाब। देश की एक ही आवाज, आतंक का करो पक्का इलाज। पहले रियासी, फिर नौशेरा, कठुआ और अब डोडा। जम्मू कश्मीर में बढ़ती आतंकी सक्रियता ने फिर घाव दिया है। पिछले 1 महीने में जम्मू कश्मीर में 7 बड़े आतंकी हमले हुए और इन हमलों में 12 जवान शहीद हुए। आतंकियों ने कभी सेना के वाहन को निशाना बनाया तो कभी तीर्थ यात्रियों की बस पर हमला कर दिया। सर्च ऑपरेशन के दौरान आतंकियों से मुठभेड़ में एक अधिकारी समेत कुल 5 जवान शहीद। डोडा के धारी गोटे उरारबागी में मुठभेड़ हुई। आतंकियों ने गोलीबारी के दौरान भागने की कोशिश की। आतंकवादी संगठन कश्मीर टाइगर्स ने ली है जिम्मेदारी। और ये जो एनकाउंटर अभी डोडा में हुआ, ये बेसिकली सर्च एंड कॉर्डन ऑपरेशन था, जिसके अंदर एनकाउंटर हुआ। फिर वहाँ से ये भागे हैं, एनकाउंटर तोड़ के भागने की कोशिश की है इन लोगों ने, और उसके पीछे ये जो हमारे जवान जो हैं वो उसके पीछे गए हैं, उनके चेस करते हुए, और उसके अंदर जम्मू कश्मीर में दहशतगर्द लगातार शांति भंग करने में जुटे हैं। जम्मू के माहौल को बिगाड़ने की लगातार कोशिश की जा रही है। पाकिस्तान अपनी नापाक हरकतों से बाज नहीं आ रहा। पिछले 1 महीने में आतंकियों ने 5 बड़ी वारदात को अंजाम दिया। जरा देखिए। 15 जुलाई 2024 डोडा में मुठभेड़, सेना के 5 जवान शहीद। 8 जुलाई 2024 की घटना में कठुआ में सेना के काफिले पर हमला होता है, 5 जवानों ने शहादत दी। 7 जुलाई 2024 को राजौरी में सेना के कैंप पर हमला हुआ, जिसमें 1 सैनिक जख्मी हुए। 26 जून को डोडा एनकाउंटर में 3 आतंकवादियों को ढेर किया गया। 11 जून को कठुआ और डोडा में 3 एनकाउंटर हुए, जिसमें 1 जवान की शहादत हो गई। 9 जून को रियासी में बस पर आतंकवादी हमला होता है, 9 लोगों की मौत हो गई। ये सर्च ऑपरेशन जारी है। सेना अपनी तरफ से पूरा प्रयास करती है। पूरे सुरक्षा बल की जो भी यूनिफाइड कमांड का हिस्सा है, उनकी तरफ से प्रयास रहते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि जल्द इन लोगों को मार गिराया जाएगा। और ये पाकिस्तान की तरफ से कायरतापूर्ण चीज़ें बार बार हो रही हैं। एक नई रणनीति बनाने की जरूरत है सुरक्षा बलों को भी, और ख़ास करके मैं ये कहूँगा डोडा डिस्ट्रिक्ट में VDG को और मजबूत करने की जरूरत है। जम्मू में लगातार आतंकी वारदातें बढ़ती जा रही हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सेना प्रमुख जनरल उपेंद्र द्विवेदी से फोन पर बात की और कहा कि आतंकवादियों और उनके संगठनों को लेकर कोई ढिलाई न बरती जाए। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सेना प्रमुख से डोडा में आतंकियों के साथ चल रही मुठभेड़ को लेकर भी जानकारी ली और सेना प्रमुख से उचित एक्शन लेने की बात कही गई। आपको बता दें कि जम्मू संभाग में आतंकी पहाड़ी क्षेत्र में फोकस कर रहे हैं। कश्मीर में आतंकियों के खिलाफ सख्ती होने के बाद दहशतगर्द अब जम्मू को टारगेट बना रहे हैं। यहाँ फैले ओवरग्राउंड वर्कर की वजह से आतंकी घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं। वहीं जम्मू कश्मीर के DGP RR स्वैन ने बढ़ती आतंकी वारदातों को लेकर जम्मू कश्मीर की पार्टियों को जिम्मेदार ठहराया। The full truth is, Pakistan successfully came to infiltrate all important aspects of our civil society, thanks to the regional so-called mainstream politics in Delhi. अगर जम्मू रीजन में बढ़ते आतंकवाद की बात करें तो कुछ सालों में यहाँ शांति मानी जा रही थी और कुछ छोटी मोटी घटनाओं के अलावा बड़ी घटनाओं की संख्या काफी कम थी। जिस जम्मू क्षेत्र से 20 साल पहले आतंकवाद को उखाड़ फेंका गया था, वहाँ अब फिर से उन्होंने नापाक इरादों के पौधे बोना शुरू कर दिया है। साल 2021 में एक साथ जम्मू में कई हमले हुए, जिसके बाद ये अंदेशा होने लगा था कि अब आतंकियों का टारगेट जम्मू की तरफ है। ब्यूरो रिपोर्ट, भारत 24।